खांसी का घरेलू इलाज बहुत आसान है। सबसे पहले अदरक का एक टुकड़ा लें और उसे कूटकर एक कप गर्म पानी में डालें। इसे थोड़ी देर छोड़ दें और फिर इसमें शहद मिलाकर पिए। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले की सूजन को कम करते हैं। दूसरा उपाय है तुलसी के पत्ते। कुछ तुलसी के पत्ते चबाएं या उनका रस निकालकर एक चम्मच शहद के साथ लें। ये न केवल खांसी को कम करता है बल्कि इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। अगर आपको गले में खराश है तो नमक के पानी से गरारे करें। ये गले की सूजन को कम करने में मदद करता है। और हाँ, गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीना भी फायदेमंद है। हल्दी में करक्यूमिन होता है जो प्राकृतिक एंटीसेप्टिक है। इन सरल उपायों से आप खांसी से जल्दी राहत पा सकते हैं। प्लीज लाइक एंड कमेंट।